हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन नुस्खा। अगर आपको ये नुस्खे अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर कीजिए ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। आपको हर आने वाला एपिसोड सबसे पहले आपके फ़ोन में ज़रूर आए। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए, आपको क्या करना है, आंवला लेना है, 1 चम्मच आंवला ले लीजिए और शुद्ध शहद लेना है और 1 ही चम्मच ये डालना है। दोनों को मिक्स करके 1 चम्मच सुबह खाना है, 1 चम्मच शाम को खाना है। इन दोनों को सुबह शाम चाटने से आपकी जो आपको बार बार खांसी हो रही है उसको इसे दोनों को मिलाकर खाने से लाभ होगा। अगर आपको ये नुस्खा अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू।